दोस्तों, मगरमच्छ के मुंह में 24 नुकीले दांत होते हैं, मगर फिर भी वो किसी भी चीज को चबाकर खाने की बजाय सीधा निगल जाते हैं। फैक्ट नंबर 2, दुनिया के सबसे बड़े मगरमच्छ की नस्ल सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल है, जो कि 7 फुट तक लंबा और 1200 किलोग्राम तक का वजनी होता है। फैक्ट नंबर 3, साइंटिस्ट के मुताबिक मगरमच्छ उस वक्त से इस जमीन पर मौजूद हैं, तब इस जमीन पर डायनासोर पाए जाते थे। डायनासोर तो खत्म हो गए, लेकिन मगरमच्छ अभी भी पाए जाते हैं। फैक्ट नंबर 4, अपनी लंबी पूंछ की मदद से मगरमच्छ पानी में 25 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से तैर सकते हैं।